Today I am telling you social science class 10 part 2nd subject geography and chapter resources and development and today's topic is type of resources and classification of resources. First of all I will tell you through a flowchart the type of resources. I have made here a flowchart to see you. Please see. Resources. Resources are firstly divided into two parts, natural and human. Now human resources are divided into two parts, renewable resources and non-renewable resources. Human resources are divided into two parts, structures and institutions, quantity and quality. Now renewable resources in the part of natural resources, renewable resources, continuous resources means wind, water, or you know that these are continuous process of the nature. Okay? Continuous resources like wind, water. Next is biological resources. Biological resources are two types, natural resources and wildlife. Natural vegetation means forest. Okay? And wildlife means you can say that whole biological resources means flora and fauna. Now non-renewable resources are divided into two subcategories, recyclable resources and non-recyclable resources. Recyclable means the resources which can be recycled like metals. अब आप metal से कोई दूसरी चीज बना सकते हैं, जैसे आपके पास iron metal है और metal से कई चीज बना सकते हैं, फिर वो चीज बन करके उसको पिघला करके दूसरी चीज बना सकते हैं. तो ऐसे रिसोर्सेज जिसको हम दोबारा रिसाइकिल करके किसी दूसरे फॉर्म में चेंज करके कुछ दूसरी चीज बना लेते हैं, उन्हें कहते हैं रिसाइकल रिसोर्सेज. नॉन रिसाइकल रिसोर्सेज वो होता है जो फसल फ्यूल है, जैसे जो जिसको हम दोबारा ना प्राप्त कर सके. क्यों? क्योंकि दे हैव मेड फॉर ए लॉन्ग बायोलॉजिकल प्रोसेस, एक लंबी भौगोलिक प्रक्रिया के द्वारा ये बनते हैं, इसलिए हम इनको दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उस समय तब तक हम खत्म हो जाएंगे. जैसे फॉसिल फ्यूल लिखा है, यू आर नो दैट फॉसिल फ्यूल हैज बीन अ मिलियन ऑफ ईयर, लगभग मिलियन ईयर लग जाता है इसको बनने में. तो मिलियन ईयर लग जाता है तो हम जीवित ही नहीं रहेंगे, तो हम इसको कैसे रिन्यूएबल करेंगे, रिसाइकेबल करेंगे इसको. ठीक. तो अब ये आपका हुआ टाइप ऑफ रिसोर्सेज. नाउ वी आर कमिंग टू द क्लासिफिकेशन ऑफ रिसोर्सेज. क्लासिफिकेशन, ये क्लासिफिकेशन ऑफ रिसोर्सेज आर बेस्ड ऑन द टाइप ऑफ रिसोर्सेज, मीन दिस इज द एक्सप्लेनेशन ऑफ द अबव. फर्स्ट ऑफ ऑल रिसोर्सेज आर क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ ओरिजिन. On the basis of origin, resources are two types. Number one, biotic resources. Number two, abiotic resources. Biotic resources are those resources which are obtained from biosphere. Biosphere means nature, like flora and fauna. Earth पे जितना भी आप प्राणी देखते हो, जितनी भी living things देखते हो, flora और fauna, वो उसको कहा जाता है biotic resources. Coal and petroleum is also biotic resources. इसको भी आप biotic resource की category में लाएंगे. इसलिए लाएंगे कि अगर आप ध्यान दें कि coal and petroleum has been also formed by the fauna. ये भी पेड़ पौधों से बने हैं by the decaying of the fauna. ये बहुत दिनों बाद जब पेड़ पौधे गिर जाते हैं तो धीरे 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 millions of year में ये बन जाते हैं, इसलिए coal को भी यहाँ पे हम रखेंगे. Now Abiotic resources are those resources. These are composed of non-living things. ये non-living things से बनाए जाते हैं. Non-living things में जैसे soil है, rock है, metal है, ये जो है आपका होता है abiotic resources. Is it clear? Now come to the next. Students from here. A long question arise and a very short and objective question also arise from here. That is very important. You can see that in the several examination this type of question has been asked in the competitive examination, also your board examination CBSE and UP board also.
now on the basis of exhaustibility, next item is on the basis of exhaustibility. On the basis of exhaustibility means the limitation. ये कहने का मतलब आप इसको कैटेगराइज करके ये जान सकते हैं कि लिमिटेशन के आधार पर इनको कितनी कैटेगरी में बांटा गया है. इनको दो कैटेगरी में बांटा गया है. एक तो पहला है रिन्यूएबल रिसोर्सेस. पहला है रिन्यूएबल रिसोर्सेस का मतलब होता है कि ऐसे रिसोर्सेज विच कैन बी रिन्यूड बाय द फिजिकल केमिकल एंड मैकेनिकल प्रोसेस जिनको फिजिकल केमिकल और मैकेनिकल प्रोसेस के द्वारा रिन्यूड करके उनके फॉर्म में चेंजिंग कर दिया जाता है उसे रिन्यूएबल रिसोर्सेस कहते हैं. एग्जाम्पल में आप देख लीजिए सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी. आप जानते हैं कि इनको मैकेनिकल प्रोसेस से सोलर एनर्जी कैसे प्राप्त करते हैं. सनलाइट से हम लोग हीट प्राप्त करके सोलर कुकर बना लेते हैं. विंड एनर्जी से तमाम चीज हम लोग बना लेते हैं. तो इनको कहा जाता है रिन्यूएबल रिसोर्सेस. दूसरा होता है कंटिन्यूअस आर फ्लो रिसोर्सेस ऑन द बेसिस ऑफ एग्जाबिलिटी. कंटिन्यूअस आर फ्लो रिसोर्सेस. ये कंटिन्यूअस आर फ्लो रिसोर्सेस दीज कैन बी यूज्ड एंड रिप्लेनाइज्ड एट द सेम टाइम. दीज कैन बी यूज्ड एंड रिप्लेनाइज्ड एट द सेम टाइम. कहने का मतलब अगर जब हम इससे ये काम इसका होता रहे जैसे वाटर से कोई काम हो रहा है तो उस समय वाटर को हम दूसरे यूज में ही ले ले. लाइक वेस्ट वाटर आप ले लीजिए. देखिए लाइक आप ले लीजिए कि रनिंग वाटर रेडिएशन. देखिए रनिंग वाटर से बेटा एक तरफ जहां आप देख इससे इलेक्ट्रिसिटी फॉर्मेशन कर सकते हैं वही दूसरी तरफ इससे इरिगेशन भी कर सकते हैं. रेडिएशन से थर्मल रेडिएशन से यूरेनियम 235 का अगर आप रेडिएशन करेंगे तो इससे लॉट ऑफ हीट निकलती है. इससे बहुत हीट निकलती है और ये हीट जो होती है उसको हम दूसरी जगह कंजर्व कर सकते हैं. तो ये दो तरह का ऑन द बेसिस ऑफ एक्सेसिबिलिटी देर आर टू टाइप रिन्यूएबल रिसोर्सेज एंड कंटिन्यूअस रिसोर्सेज. छोटा हो जाएगा.